नमस्ते मेरे प्यारे मित्रों। मैं आपका डॉक्टर संदीप BMS MD आयुर्वेदा, चक्रपाणी आयुर्वेद चिकित्सालय दीघा से बात कर रहे हैं। आज हम और एक जो नेचुरल अर्ज है, जो कफ और वात बढ़ के सिर में जाके बार बार छींक आता है, बार बार छींक आता है, या उसके साथ नाक में पानी भी आ सकता है नाक में से। ठीक है, तो ये बार बार छींक आता है, और अगर किसी को बार बार छींक आता है और इसके साथ नाक में से पानी भी आता है, तो इसको कम करने के लिए बहुत सारे लोग क्या करते हैं, सिट्रिजिन टैबलेट लेते हैं, इंग्लिश मेडिसिन। तो ये सिट्रिजिन टैबलेट बार बार लेके ये लक्षण कम करता है, लेकिन बड़े हुए दोषों को सिर में उधर ही धकेलते जाता है। तो ये, और नहीं तो इसके साथ क्या करते हैं, अगर नाक को फोर्सिबली दबाते छींक के वक्त, तो इसको एक नेचुरल अर्ज जो है, इसको उसका सप्रेशन, उसको फोर्सिबली दबाना कहलाता है। तो इसको आयुर्वेद में छवतु वेगधारण बोलते हैं। तो इससे क्या क्या होता है, इससे दूसरे बीमारियां सफ़र होती हैं। इससे क्या होता है, दूसरे बीमारियां होने लगते हैं। Oh my God. तो ये सही तरीका नहीं है चिकित्सा का। तो आयुर्वेद में ही इसका सही तरीका है, लेकिन इससे क्या क्या दिक्कतें होते हैं बार बार सिट्रिजिन लेना से इस कंडीशन में। तो ये आयुर्वेद में छवतु वेगधारण कहलाता है। इसका एक श्लोका कहा गया है आयुर्वेद में, चरक संहिता में, मन्यास्तंभः शिरशूलम अर्दित अर्धावभेदको इंद्रियाणां च दौर्बल्यम छवतोः स्यात् धारणात्। तो इसका मीनिंग हम जान लेते हैं। तो इसका मतलब है, ये बार बार इस कंडीशन में सिट्रिजिन टैबलेट लेने से क्या होता है बोले तो, एक मन्यास्तंभ बोले तो गर्दन में जकड़ाहट, गर्दन Oh my God. इधर-उधर ये रोटेशन करते वक्त गर्दन इधर उधर फिराना बोले तो वो स्टिफनेस, जकड़ाहट रहता है, इसलिए दर्द होता है, ये मन्यास्तंभ कहलाता है। और शिरशूल बोले तो पूरा सिर में दर्द हो सकता है, Oh my God. या अर्दिता फेशियल पैरालिसिस, मुख का लकवा हो सकता है, Oh my God. या और एक अर्धावभेद जो बोलते हैं, हाफ हेडेक, आधा सिर में दर्द होना। तो इसमें इसको इंग्लिश में माइग्रेन कहते हैं। तो ये भी हो सकता है। नहीं तो इसके साथ जो इंद्रियाणां च दौर्बल्यम कहा गया, मतलब इंद्रियों का दुर्बलता, जैसे आंख का देखने का क्षमता कम हो सकता है, या कान सुनने का जो शक्ति है उसका कमज़ोर हो सकता है, सुनने का शक्ति, और या सूंघने का शक्ति, जो स्मेल लेते हैं, गंध लेते हैं नाक से, उसका क्षमता भी कम हो सकता है, क्योंकि सेंसरी ऑर्गन्स का वीकनेस होता है, दुर्बलता होता है। ठीक है, तो अगर इससे बचना है तो एक तो ये आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट लेना है, या इसके साथ आयुर्वेदिक औषधि और पथ्य करना। इसमें पथ्य क्या है वो हम जान लेते हैं। इसका कारण क्या है, वही पथ्य। ये बार बार छींक आना, या इसके साथ नाक में से पानी आता है, तो इसमें किन किन चीज़ों से दूर रहना है, किन किन चीज़ों से होता है, तो उसी चीज़ों से दूर रहना है। तो क्या क्या, अगर पेशेंट ज़्यादा ये कफ बढ़ाने वाले दूध और दूध के प्रोडक्ट जैसे घी और मक्खन ये लेते हैं, तो या मलाई लेते हैं, तो इनको कम करना पड़ेगा, इनको पूरा बंद करना पड़ेगा। और या ये स्वीट आइटम्स, जो मधुर पदार्थ है, जो लड्डू है या स्वीट्स जो भी है, उसको बंद करना पड़ता है। और इसमें ज़्यादा प्रयाण करना, ट्रैवलिंग करना, वो भी एक कारण है, उसको भी बंद करना पड़ता है। ज़्यादा जो हवा बहता है उसको एक्सपोज होना बंद करना पड़ता है। और अगर ठंड पानी पी रहे तो उसको बंद करना पड़ता है। और जो तले हुए चीज़ें हैं, ऑयली फूड, जो फ्राइड आइटम्स है, फ्राइड फूड आइटम, जैसे क्या बोलते हैं इसको,
जो भी ये वड़ा है या मिर्ची भजा है, इन चीज़ों को कम बंद करना पड़ेगा पूरा। और जो उड़द से बनते हैं वो भी कफकारक है, तो उड़द से जो बनता है वो इडली है, डोसा है, इन चीज़ों को भी बंद करना पड़ता है। और भूख लगने के बाद ही खाना खाना है। भूख अगर कम है तो उसके अनुसार ही जो वजन को इजी है वैसा ही थोड़ा क्वांटिटी में खाना खाना है। और ऐसा करते करते आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट लिए तो इससे छुटकारा पा सकते हैं। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट और एक टॉपिक के साथ अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार। Thank you.